मैकेनिक दोस्तों, मैं हूं सद्दाम हुसैन और आप देख रहे हो ये मोटरसाइकिल मैकेनिक। तो दोस्तों आज मेरे पास आई है हुंडा एक्टिवा 5G स्कूटी है। तो दोस्तों ये स्कूटी एक प्रॉब्लम लेकर मेरे पास आई है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर कितना ऑयल निकले है दोस्तों। तो ये स्कूटी चलाने के टाइम बहुत साउंड कर रही है, तो आप लोगों को दिखा दूंगा कहाँ पर साउंड कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर एक्टिवा 5G है, तो मैंने गाड़ी स्टार्ट करके आप लोगों को दिखा दूंगा। तो दोस्तों आप तो देख सकते हैं क्या प्रॉब्लम है। मैंने अब खुल कर आप लोगों को दिखा दूंगा दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगी, वीडियो स्किप ना करिए दोस्तों। चैनल पे अगर नया हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिए दोस्तों। वीडियो लाइक कर दीजिए दोस्तों। दोस्तों देखिए ये चक्का का जो एक्सेल है, ये एक्सेल कितना प्ले मार रहे हैं दोस्तों। मैंने हाथ से हिला रहे हैं, कितना प्ले मार रहे हैं दोस्तों। देखिए मैंने अब रिमूव करके आप लोगों को दिखा दूंगा क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों वीडियो देखती रहे।
दोस्तों आप लोगों को ये रिमूव करके दिखाता हूँ दोस्तों। ये बियरिंग जो है, बियरिंग का वजह से ये साउंड कर रहे हैं दोस्तों। देखिए ये बियरिंग कितना ख़राब हो चुकी है दोस्तों। अब मैंने नया लगा कर आप लोगों को दिखा दूंगा। दोस्तों ये देखिए, मैं इधर ये एक्सेल जो है ये हिल रहा है, थोड़ा सा नहीं हिल रहा है दोस्तों।
টান ধরবো, থাকা ধরল।